हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम आए थे, देखिए हमारे मामा जी का मंदिर था, ये रखा हुआ था फिट करने के लिए। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, फिट हो गया। ये देखिए एकदम फर्स्ट क्लास। ये देखिए गाइस, फिट हो गया मंदिर हमारे मामा जी का। ये देखिए, ये गाइस ये मेरे औजार हैं। ये देखिए ये औजार का बॉक्स है। गाइस लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, दुआओं में याद रखें। खुदा हाफिज़।